हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में सीखेंगे ख़राब एलईडी बल्ब को कैसे रिपेयर करें अपने घर पे, वो भी एक टेस्टर की मदद से और एक वायर की मदद से। तो सबसे पहले मैं इस एलईडी बल्ब को टेस्टिंग करा दे रहा हूं। तो यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं जो एलईडी बल्ब है जलता बुझता रहता है। तो सबसे पहले एलईडी बल्ब को ऊपर का ढक्कन को खोल लेंगे। खोलने के बाद से होल्डर में लगा देंगे और एक छोटा सा वायर का टुकड़ा लेकर हर एक एलईडी को बारीक बारीक से सोर करके देखना है, कुछ इस प्रकार जिस तरह मैं वीडियो में दिखा रहा हूँ। तो इसी तरह आपको भी हर एक एलईडी को शॉर्ट करके देखना है। जिस एलईडी को शॉर्ट करते ही हमारा बल्ब जल जाए उस एलईडी को आपको सिंपली एक टेस्टर की मदद से आपको कुछ इस प्रकार फोड़ के बाहर निकाल देना है और ऊपर से कुछ इस प्रकार स्क्रैप करेंगे तो हमारा एलईडी बल्ब बन के रेडी हो जाएगा। चलिए टेस्टिंग करा दे रहा हूँ, देख सकते हैं।